हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों। मेरा नाम है सौरभ और हम आज लेके आए हैं आपके पास सबसे इम्पॉर्टेंट और सबसे आम प्रॉब्लम सर्दी खांसी की। अभी जैसे आप देखोगे गर्मी आपको अभी आ रही है, राइट, और सर्दी चली जा रही है, तो मैं सोचा कि क्यों ना आप इस वीडियो लेके आए जिससे कि आपको भी बेनिफिट हो। और यदि आपको मेरा चैनल और मेरे कंटेंट्स जो कि आप ही के हेल्थ के बारे में है, यदि वो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे कि आपको इस तरीके के रेगुलर अपडेट्स हमेशा मिलते रहेंगे। तो सर्दी खांसी जो कि हर एक प्रॉब्लम है, हर एक बदलते मौसम के संग हम आपको एक 5 घरेलू उपचार बताते हैं जिसको आप करने से या तो आपको वो आएगी नहीं, या आएगी भी तो आपको बहुत जल्दी चली जाएगी और नेचुरली चली जाएगी, राइट। आपको बेसिकली कोई दवाई वाई नहीं लेना है। मोस्टली चीज़ों का उपचार आज के दिन में आप देखोगे या तो आयुर्वेदिक में, या हमारे पास जो है फल सब्जी दूध, ये सब में ही है। ठीक है, आप इसको सही ढंग से लेना और कैसे लेना है वो मैं बताता हूँ आपको। तो पहला उपाय, आप काली मिर्च को देसी घी में उसको यूज़ कीजिए। आप देखिए आपको बहुत ज़्यादा आपको सर्दी में आपको आराम मिलेगा। दूसरा, आपको गर्म चीज़ों का सेवन करना है दोस्तों। गर्म चीज़ें करने से ऐसे भी आपके नर्व्स को, ये सब चीज़ को बहुत आराम मिलता है अंदर से। ऐसे तो बोलते हैं कि हमें पानी भी बल्कि गर्म पीना चाहिए। गर्म मतलब सुसुम पानी पीना चाहिए। तो गर्म पानी जैसे आप सूप ले लीजिए, ठीक है, आप पानी ले लीजिए। यदि किसी को चाय और कॉफ़ी की दरकार है तो चाय और कॉफ़ी भी पी सकते हैं। तीसरा हो गया, आप लहसुन को भी गर्म घी में भून कर उसको गर्म पानी में पीजिए। आपको उससे आपको बदन में आप देखोगे तो एक तो बहुत अच्छी आपको स्फूर्ति आएगी और आपको बहुत अच्छा लगेगा। चौथा हो गया, जो सबका फेवरेट है वो है दूध में हल्दी। ये न केवल आपके सर्दी खांसी को बचाता है बल्कि आपके बाकी चीज़ों में भी आपको ज़बरदस्त फ़ायदा देता है। इम्यूनिटी में तो इससे बेटर और कुछ नहीं है। हल्दी तो बोलते ही हैं कि आपको अपने बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को, सभी को देना चाहिए। इट्स अ वेरी गुड सोर्स, राइट। तो ये आप 4 चीज़ लीजिए और मेरा गारंटी है कि आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। थोड़ा सा दोस्तों मेरा एक और रिक्वेस्ट है आपसे, थोड़ा सा जंक फूड्स को ना अपने अपने दिनचर्या से थोड़ा सा बाहर कीजिए। हेल्दी खाइए, स्वस्थ चीज़ खाइए, जिससे कि बीमारी होने से पहले बीमार भी जो वो है वो भी 2 बार सोचेगा कि यार मैं इस बंदे को टच करूँ कि नहीं करूँ। थैंक यू। जय हिंद। स्वस्थ रहिए, अपना ध्यान रखिए।